मेरे घर पे गौस पाक की नियाज है तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। गौस पाक की नियाज का मतलब यह है कि जो बकरा कटेगा, जो जानवर कटेगा, वो बिस्मिल्लाही अल्लाहु अकबर कहकर ही कटेगा, वो बिस्मिल्लाही गौसे आजम कहकर नहीं कटेगा। हाँ, अब नीयत ये होती है कि ये बकरा या ये जानवर गौसे पाक को इसका सवाब पहुंचे, ख्वाजा गरीब नवाज को इसका सवाब पहुंचे, मेरे माँ बाप को इसका सवाब पहुंचे। मुझे ये समझ नहीं आता, मरियम मस्जिद बन सकती है तो कोई ये क्यों नहीं कहता कि मस्जिद में क्या मरियम बीबी को कोई सजदे कर रहा है? नहीं यार, ये मेरी माँ के नाम की मस्जिद है, इबादत तो अल्लाह को होती है। मस्जिद के नाम साहबा के नाम पर हो सकते हैं, मस्जिदों के नाम अपने माँ बाप के नाम पर हो सकते हैं, किसी को टेंशन नहीं होती है। मगर जब औलिया किराम की नियाज की बात होती है तो टेंशन शुरू हो जाती है। तो समझ लो टेंशन कुछ और है, वरना बात उन्हें भी शायद समझ आती है। तो मस्जिद तो इबादत करने लोग जाते हैं, सजदा करने जाते हैं, बिरयानी में सजदा थोड़ी होता है। जब सजदे वाली जगह का नाम तुम कुछ और रख के टेंशन नहीं क्रिएट कर रहे तो किसी की नियाज में हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं करना चाहिए।